शिखा बहुत मोटी सी थी, गाय की खुर जितनी। परम पूज्य जगत गुरु स्वामी श्री राघवाचार्य जी का शिष्य हूँ मैं। आप देख सकते हैं ये आधी शिखा मेरी टूटी हुई है और आधी शिखा ये लंबी सी बची हुई है। तो अब शिखा उखाड़ी गई, उसके बाद जब मुझे मार दिया गया और जब ये समझा गया कि मैं मर चुका हूँ तो मुझे छोड़ कर के वहाँ जाने लगे। होश होश में आया, फिर मैं अपनी FIR लिखाने के लिए जब कोतवाली गया इत्यादि, मेरे मेडिकल हुआ तो FIR लिखी नहीं जा रही थी। लगभग 1.5 महीने से लगातार मैं दौड़ रहा हूँ।